हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज हम करेले की सब्ज़ी बनाने लगे हैं और इसमें हम देखते हैं अभी गोश्त डालेंगे या फिर इसमें दाल डालेंगे। तो अभी इसको काट कर इसको नमक लगा कर छोड़ देते हैं। करेले जो है ये हमने काट लिए हैं और इनको नमक लगा लिया है। तो अभी हम इसको धो कर रखेंगे ताकि इसका पानी जो है वो खुश्क हो जाए। तो अभी हम इसको 2-3 पानी धोएंगे और इसको फिर चाबी में उतार लेंगे, क्योंकि जो इसको हमने नमक लगाया वो भी अच्छे तरीके से फिर निकाल लेंगे और फिर इसको खुश्क होने के लिए छोड़ देंगे। तो अभी तेल में कढ़ाई को डाला है, तो अभी मैं इसमें करेले डाल दूँगी और इसको फ्राई करेंगे। ये करेले हमारे फ्राई हो रहे हैं। अभी हम इसमें प्याज डालेंगे काट कर। तो यहाँ पर हम अभी प्याज सारे डाल रहे हैं, तो फिर इसको अच्छे तरीके से फ्राई करते हैं। अभी इसको हम भूनते हैं। करेले और प्याज जो है हमने भून लिया, ब्राउन कर लिए। तो अभी हम इसमें देखते हैं क्या डालते हैं, दाल या फिर इसमें गोश्त डालेंगे। तो ये गाइस, ये देखिए कीमा जो है ये हम डालेंगे करेले में। तो इधर हमने कीमे को साफ़ कर लिया है और इधर मसाला बना लिया है। अभी देचकी में इस कीमे को डालते हैं और साथ ही ये मसाला डाल देते हैं। अभी इसमें थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक डालकर फिर इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो अभी हम इसमें नमक मिर्च को डालेंगे। नमक मिर्च को इसमें डाल दिया है, तो अभी हम इसको फ्राई करते हैं थोड़ी देर के लिए। उतनी देर में ये जो कीमा है ये उबल जाएगा, तो फिर इसका पानी खुश्क हो जाएगा और हम इसको करेलों में डाल देंगे। गाइस, ये देखें जो कीमा हमारा वो भुन चुका है। तो अभी हम इसको करेले में डालेंगे। कीमा इसमें डालकर फिर इसको हम अच्छे तरीके से भूनते हैं। गाइस, यहाँ पर देखें हमारे कीमा करेले जो है वो पककर तैयार हो गया है। तो अभी सालन का कलर देखें कैसा ज़बरदस्त है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय।